अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? ठीक है, उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे। ये आधी रात है, ये बिल्ली आई है अभी। आई थिंक ये भूखी है बेचारी, इसलिए बार बार बोल रही है। तो इसको दूध डालते हैं अभी। आ जाओ आ जाओ। ये प्रेग्नेंट बिल्ली है, ठीक है, देखें। तो इसको भी दूध डालते हैं, बेचारी बहुत भूखी है शायद। दूध लेने के लिए मैं आया हूँ। अब मेरे पास तो सिर्फ ठंडा दूध पड़ा हुआ है यहाँ पे फ्रिज में, वही डालूंगा इसको। दूध निकाल लिया अभी, बोतल काट ले जिसमें इसको दूध डालना है। आ जाओ, अब इसको दूध डालते हैं जी। ये कितनी प्यारी बिल्ली है, बहुत प्यारी बिल्ली है। इसको दूध डालते हैं अभी। इसको मैं दूध डालूंगा, प्यारी सी बिल्ली है, अभी आएगी दूध पीने के लिए। चल पी दूध। दूध पी रही है बेचारी, मोटी ताज़ी बिल्ली है। ए शाबाश, पियो दूधू। प्यारी बिल्ली दूध पी रही है, देखें। अभी देखें, नहीं शोर कर रही। तो काइंडली आपको कहीं भी बिल्ली नज़र आए तो प्लीज़ उसको खाना डाल दिया करें। देखें कितनी प्यारी बिल्ली है, पता नहीं कब से भूखी है बेचारी। तो इसी बिल्ली के साथ व्लॉग करते हैं एंड। हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।